हेलो दोस्तों, वेलकम टू दिवेश कार डिटेलिंग। आज हम काम करने वाला है इस महाराजा के बैक डोर हैंडल पर, जिसका कि हैंडल टूट गया है। इस हैंडल को कैसे बदलते हैं हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बैक डोर हैंडल बदलने के लिए पहले बैक डोर का ट्रिम खोलेंगे, जिसमें कि 2 लॉक होता है। देखिए, एक ही साइड होता है और एक ही साइड होता है। इस लॉक को निकाल के हम नए वाले हैंडल में लगा लेंगे और उसको वापस स्क्रू से कस देंगे, जिससे कि हैंडल चेंज हो जाएगा। इस तरह की छोटी छोटी जानकारी हम आपको देते रहें। तब तक से चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिवेश कार डिटेलिंग।